हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक माय चैनल। गाइस देखिए, जो अल्टीमा नहीं थी, हाँ इस पे इंजन चढ़ गया है। आज हमारे 12 ने इसका इंजन चढ़ा दिया, देख सकते हैं आप लोग। ओके गाइस, इसका इंजन चढ़ा दिया, अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी इंजन इसका आज अभी चढ़ा है। और अपना कुर्सी का बोल्ट वगैरह लगा दिए हैं। अभी इसको शाम तक इसका पूरा रेडिएटर वगैरह सब लगा के इसको स्टार्ट करके चेक करेंगे, इसको पैर पे अपने खड़ा करेंगे। ओके गाइस, टायर वगैरह सब लगा देंगे। बाकी पुटिंग का काम हो रहा है, हमारे आसपास वही कर रहे हैं, अपना देख सकते हैं। इधर दरवाज़ा उतार के अपना ये खंभे में जो काम था इसको भी कर दिए हैं। और बोनेट पे मिडगार्ड में भी पुटिंग का काम चल रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ओके गाइस, जैसा भी होगा नेक्स्ट वीडियो में अपडेट कर देगा। गाइस मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो ये गाइस मेहनत मेरी, रहमत रब की, प्यार आप सबका।